भाई दोस्तों, इंसानों के अंदर से इंसानियत बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। देख रहे हो वीडियो में भाई, एक तरफा तो उस बेचारे का एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी का लाखों का नुकसान, भाई उसका लाखों का माल बर्बाद हो गया। और इंसानों को देखो भाई, कैसे उसका जो माल है, बिखरा हुआ माल है, उसको लूट करके लेके जा रहे हैं। अरे भाई, उसकी मदद करने से तो गए और ऊपर से उसका माल भी लूट रहे हो तुम लोग। तुम्हारे इंसानियत बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तुम इंसान नहीं, हैवान हो भाई, हैवान। भाई वीडियो शेयर करो एक बार सभी दोस्तों।